शिवसेना के मुखपात्र सामना की आज मंगलवार के संपादकीय में सीबीआई की तुलना भाजपा सरकार के घर पर बंधे हुए कुत्ते से की गई है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी निशाना साधा गया है। इसमें लिखा गया है कि इस कुत्ते के पेट में आज कोई भी लात मार रहा है। यह तस्वीर अच्छी नहीं है। सामना की संपादकीय में लिखा गया है, दिल्ली की राज व्यवस्था की स्थिति तांगा पलटा घोड़ा फरार जैसी दिखाई देती है। राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी घटना घटती हुई दिखाई दे रही है कि अराजक या गृह युद्ध जैसे शब्दों की धार कम पड़ जाए। आगे संपादकीय में लिखा, पहले हमारी न्याय व्यवस्था में बगावत हुई। सर्वोच्च न्यायालय के 4 प्रमुख न्यायमूर्तियों ने पत्रकार परिषद बुलाकर बगावत की तोप दागी। अब सीबीआई में भी उसी तरह की बगावत का कोहराम मचा है। रक्षा विभाग और प्रवर्तन निर्देशालय के कुछ बड़े अधिकारियों को जबरन छुट्टी पर भेजने की घटना भी उसी घटना की प्रक्रिया का एक हिस्सा है। प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधते हुए सामना में लिखा है, इस तरह देश के प्रशासनिक क्षेत्र की 4 प्रमुख संस्थाओं ने सरकार की जुमलेबाजी के खिलाफ तेवर अपनाए हैं। यह सब कुछ जब यहाँ हो रहा है तब प्रधानमंत्री मोदी जापान में पहुँच चुके हैं। जापान के प्रधानमंत्री आबे ने मोदी की मेजबानी की। उस मेजबानी में आबे ने मोदी को प्लास्टिक के चॉपस्टिक की सहायता से किस तरह खाया जाए इसका प्रशिक्षण दिया। यहाँ देश में अराजक सदृश स्थिति है और जापान में प्रधानमंत्री मोदी चॉपस्टिक डांडिया खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सामना में शिवसेना ने कहा, सीबीआई सरकार के हाथ की गुड़िया है। ऐसा हमेशा कहा जाता है, लेकिन उस गुड़िया पर सीधे व्यक्तिगत मालिकाना हक बना रहे ऐसी कोशिश शुरू की गई। सीबीआई में नंबर 1 और 2 का विवाद जानबूझकर पैदा किया गया है। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। ऐसा लगता है कि सीबीआई भाजपा सरकार के घर में बंधा हुआ कुत्ता है। उस कुत्ते के पेट में आज कोई भी लात मार रहा है। यह तस्वीर अच्छी नहीं है।